हरिओम प्यारे साथियों, नमस्कार है आपका अपने YouTube चैनल अमित गुरु में। आज हम आपके लिए ला रहे हैं भैरव चालीसा। यह भैरव चालीसा का पाठ करने से तथा श्रवण करने मात्र से आपके जीवन में जो कुछ भी दुख संकट मुसीबत है उससे आप छूट सकते हैं। तो आइए भक्तों, आइए प्यारे साथियों, आज हम आप सबके सामने यह भैरव चालीसा का पाठ श्रवण कराने जा रहे हैं। हरि ओम श्री भैरवाय नमः। श्री गणपति गुरु गौरीपद प्रेम सहित धरिनाथ, चालीसा वंदन करो श्री शिव जी भैरवनाथ। श्री भैरव संकट हरण मंगल करण कृपाल, श्याम चरण विकराल बबू लोचन लाल विशाल। जय जय श्री काली के लाला, जयति जयति काशी कुतवाला। जयति बटुक भैरव भयहारी, जयति काल भैरव बलहारी। जयति नाथ भैरव विख्याता, जयति सर्व भैरव सुखदाता। भैरव रूप किया शिव धारण, भव के बार उतारण कारण। भैरव रथ सुनि हवे भय दूरी, सब विधि होय कामना पूरी। शेष महेश आदि गुण गायो, काशी के कुतवाल कहायो। जटा जूट सिर चंद्र विराजत, बाला मुकुट विराजत साजत। कटिकर धनी घुंघरू और बाजत, दर्शन करत सकल भय भाजत। जीवन दास दास को दीनो, कीनो कृपा नाथ तब चीनो। वसी रसना बनी सारद काली, दीन्यो भर राख्यो ममलाली। धन्य धन्य भैरव भय भंजन, जय मनरंजन खलदल भंजन। कर त्रिशूल डम रूसि चिकोड़ा, की कृपा कटाक्ष सुयस नहीं थोड़ा। जो भैरव निर्भय गुण गावत, अष्ट सिद्धि नव निधि फल पावत। रूप विशाल कठिन दुख मोचन, क्रोध कराल लाल दुहलोचन। अगणित भूत प्रेत संग डोलत, बम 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 शिव बम बम बोलत। रुद्रकाय काली के लाला, महाकाल हूँ के हूँ काला। बटुकनाथ हो काल गभीरा, श्वेत रक्त यरु श्याम शरीरा। करत नीहनु रूप प्रकाशा, भरत सुभक्तन कह शुभयासा। रत्न जड़ित कंचन सिंहासन, व्याघ्र चर्म सुचि नर्म सुवासन। तुम ही जाई काशी ध्यावहीं, विश्वनाथ कह दर्शन पावहीं। जय प्रभु संघा रग सुंदन जय, जय उन्नत हर उमानंद जय। भीम त्रिलोचन नाथ साथ जय, बैजनाथ श्री जगन्नाथ जय। महाभीम भीषण शरीर जय, रुद्र त्रयंबक धीर वीर जय। अश्वनाथ जय,
प्रेतनाथ जय, स्वानारूढ़ सय चंद्रनाथ जय, निमिष दिगंबर चक्रनाथ जय, गहद अनाथन नाथ हाथ जय, त्रैलसलेश भूतेश चंद्र जय, क्रोधवत्स अमरेश नंद जय, श्री वामन नकुलेश चंड जय, कृत्याऊ कीरति प्रचंड जय, रुद्र बटुक ग्रो देश कालधर, चक्रतुंड दश पाणि ब्यालधर, करिमद पान शंभु गुण गावत, 64 योगिनी संग नचावत, करत कृपाजन पर बहुढंगा, काशी को तवाल अड़बंगा, देय काल भैरव जय सोटा, नासै पाप मोटा थे मोटा, जन कर निर्मल होय शरीरा, मिटै सकल संकट भव पीरा, श्री भैरव भूतों के राजा, बाधा हरत करत शुभ काजा, कैलादि के दुख निवार्यो, सदा कृपा करि काज समार्यो, सुंदर दास हित अनुरागा, श्री दुर्वासा निकट भय, सकल कामना पूर्ण पावे, जय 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 भैरव बटुक स्वामी संकट टार, कृपा दास पर कीजिए शंकर के अवतार। हर हर महादेव। जय श्री भैरवनाथ जी की। प्यारे साथियों, यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट अवश्य करिएगा। फिर मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ। हरिओम प्यारे साथियों।